आज संडे का दिन है, आज थोड़ा घूम ही लेता हूँ। सॉरी सॉरी अंकल जी, सॉरी, रियली सॉरी। लाइसेंस दिखा, लाइसेंस। छोड़ दो अंकल, प्लीज छोड़ दो। छोड़ू, लाइसेंस दिखा। अंकल जी, आज संडे को मैं 2 टायर वाला साइकिल चला रहा हूँ। आप बहुत लकी हो। आप वो लकी हो। क्यों? एक दोस्त टायरों वाली से ठोक भी दिया, अभी मैं खुद लकी हूँ क्योंकि मैं बाकी 6 दिन 20 टायर वाला ट्रक चलाता हूँ। हेलो बेटा, कहाँ पे हो? फ्रेंड के घर पे आया हूँ। क्यों? अच्छा चलो ठीक है, आओ जल्दी आओ। आजकल के बच्चों से तो मच्छर अच्छे हैं, कम से कम टाइम पर घर तो आते हैं। ओए, तुमने पता ना है, आज तेरा भाई बहुत बड़ा काम करता आया है। मैंने नहीं सुना यार चर्चे हो रहे हैं उधर मार्केट में, तुमने ना पता। पुलिस आई थी, इतना इतना खतरनाक काम किया मैंने, पुलिस आई थी। तुमने पता है 5 रुपए का कितना पे आ जावे? एक मैं 3 लाया 5। अरे तो ठीक है, वही तो सोचने वाली बात है। देख, एक प्याज कितने का? एक प्याज 5 रुपए का मैंने खरीदा। मैंने एक प्याज 5 रुपए का खरीद लिया, ठीक है। एक मैं उठा के भाग गया, एक उसने मुझे फेंका जोर से, मैंने कैच कर लिया। कितने हो गए? भाग गया मैं।